अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों आज हम लोग दो दरिया आए थे। तकरीबन सुबह 4 बजे हम लोग यहाँ पर आए दो दरिया पे, और माशाल्लाह से बहुत अच्छा शिकार हुआ है। कपड़दान वगैरह लगे हैं और अपना एक गिस्सर लगा है। फिर गिस्सर वगैरह आ नहीं रहे थे तो हमने छोटा शिकार खेला, तो गिस्सर का भी खेल लेते और छोटा भी खेल लेते, तो माशाल्लाह से छोटे में कपड़दान वगैरह लगे। बहुत अच्छा शिकार हुआ है। वीडियो हम बना नहीं सके और बिल्कुल प्लांट के अंदर खेल रहे थे, तो इतना हमें टाइम ही नहीं मिला। बहुत 1 से 1.5 घंटा हमारा शिकार कपड़दान का बहुत अच्छा चला है, जिसकी वजह से हमने वीडियो नहीं बना सके। और तो माशाल्लाह से अभी वीडियो आप लोगों को दिखाएंगे। जो भी शिकार है सारा शिकार आप लोगों को दिखाएंगे, क्या क्या लगा। एक गिस्सर की वीडियो बनाई थी, तो वो वीडियो आपको मैं दिखाता हूँ अभी। दोस्तों आज 6 नवंबर है और सुबह 4 बजे के हम लोग दो दरिया पे आए हुए। तो ये अब तक की रिपोर्ट है। स्ट्राइक हुई है और अभी 2-3 दफ़ा डोर में झटका लगा है। स्ट्राइक हुई है, तो अभी इंतज़ार कर रहे हैं कि लाइव बना ले रिपोर्ट। मच्छी आपको लाइव निकालते हुए दिखाएं। तो अभी स्ट्राइक हो रही है, बस ये इंतज़ार कर रहे हैं कि थोड़ी सी डोर आगे चले और गिस्सर को ये बाहर निकाले रहमान भाई। भाई ये माशाल्लाह से पहली स्ट्राइक हुई है और गिस्सर का पट्टा निकाल चुका है इंशाल्लाह। दोस्तों फ़िलहाल तो 10 बज रहे हैं और हम लोग अब घर की तरफ जाएंगे। फ़िलहाल तो रिपोर्ट जो रही है आज की, तो वो रात में छोटा मछली खा रहा है अंधेरे में, और दिन निकलते ही गिस्सर वगैरह की स्ट्राइक हो रही है। तो बांग पानी है दोस्तों, बांग पानी में आप लोगों को पता है शिकार इतना ज़्यादा होता नहीं है। तो आज हम लोगों ने एक गिस्सर निकाला है और कपड़दान वगैरह पकड़े रात में। तो वीडियो इसलिए नहीं बना सके कि लाइट जलाते तो मछली भाग जाती, तो छोटी मछली काफ़ी आई हुई थी, तो जल्दी जल्दी हम लोगों ने जितनी खींच सके वो खींची। आप लोगों को वीडियो होटल पे जाके बनाएंगे, दिखाते हैं आपको। दोस्तों इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो मछली आप लोगों को होटल पे भी नाश्ता करेंगे तो वहाँ पे हम आपको मछली निकाल के दिखा देंगे कि हमें क्या शिकार लगा है। तो इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। रहमान और मैं दो दरिया गए थे और माशाल्लाह से दो दरिया से शिकार मारा ही है। अभी आपको मछलियाँ दिखाते हैं। हाँ भाई रहमान, क्या बोलना चाहोगे? भाई आए तो गिस्सर का खेल खेलने के लिए थे, झींगा वगैरह साथ लेकर आए थे। ये सुबह 5 बजे के आए हुए थे। अभी बिजली के नीचे बैठे हैं, पुल के नीचे। माशाल्लाह ये है कि बस गिस्सर में सिर्फ हमें ये एक गिस्सर था, तकरीबन 1.5 पाव के करीब।
बाकी जो है ना अल्लाह का शुक्र है कपरदान लगे, ये कपरदान लगा है, ये सारे जो है ना कपरदान लगे हमारे को। और ये देख सकते हो कूलर भरा हुआ है मेरा, ये बर्फ़ पड़ी हुई है। और झींगा लेके गए थे और बुई लेके गए थे, और ये अपना क्या नाम है इसका, खग्गे लेके गए थे। ये 3-4 चीज़ें लेके गए थे। बाकी अल्लाह का शुक्र है, देखें कूलर फुल हो रहा है हमारा। से 2 दरिया पे जो है हमारा अच्छा शिकार हुआ है, और मेरे साथ रहमान भी है, और बहुत अच्छा ज़बरदस्त शिकार हुआ है। और कपरदान आए हुए थे काफ़ी अच्छे साइज़ के, और काफ़ी कपरदान हम लोगों ने पकड़े, और मैंने और रहमान ने दोनों ने मिल के पकड़े। और वीडियो बनाने का बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला, बहुत ज़्यादा स्ट्राइक हो रही थी, तो हमने वीडियो के चक्कर में जो है मछली रह जाती, तो इसलिए पूरा पिन आया हुआ था मछली का, तो बगैर लाइट जलाए हम लोगों ने अंधेरे के अंदर ये सारा माल पकड़ा है, और प्लांट के अंदर से पकड़ा है भाई। और बहुत अच्छा शिकार हुआ है माशाल्लाह से। हमारा आधे से ज़्यादा कूलर भरा हुआ है, आप लोगों ने वीडियो में देखा। तो अभी ये रहमान आपको बताएंगे कि हुआ क्या था, सीन क्या हुआ था ये मछली का। अस्सलामुअलैकुम भाई, गए थे लेकिन अल्लाह का शुक्र है हमारे को जो है कपरदान टकरा है, और बहुत अच्छी ज़्यादा टकरा है। सबसे ज़्यादा कपरदान मैंने ही मारे, रहीम भाई तो थक गए थे हमारे। और सुबह 4 बजे के गए हुए थे, सुबह 4 बजे के गए हुए थे। अब इस टाइम मेरे ख्याल में 10:30-11 बज रहे हैं। बहुत बुरी तरह थक गए, कपरदान खींच के थक गए। गए थे गिस्सर का खेल खेलने, झींगे एहतियातन साथ लेके गए थे, लेकिन अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि गिस्सर तो टकराया नहीं, गिस्सर एक ही टकराया। बाकी हमारे को जो है कपरदानों की बारिश हो रही थी। आज मैंने लाशें बिछा दी कपरदानों में, किसी को नहीं छोड़ा, छोटे को भी और बड़े को भी। वीडियो हम लोगों ने इसलिए नहीं बनाई कि वीडियो बनाते तो टाइम निकल जाता। सारा ये खेल जो खेला हमने 5 और 6 के बीच में खेला है। 1 घंटे का खेल हुआ था, 1 घंटे में हम लोगों ने जितना खींचना था खींच लिया। कि भाई ये है कि आप देखें रहीम और रहमान की जोड़ी है, जब हम दोनों जाते हैं तो अल्लाह का शुक्र है कुछ ना कुछ कर ही आते हैं। बाकी अल्लाह नज़र से बचे हमारी जोड़ी को। आप देखते रहें, इसी तरह हम आपको खुश करते रहेंगे, मछलियाँ दिखाते रहेंगे। इंशाल्लाह हमारे अभी आने वाले प्रोग्राम हैं, मैंग्रोव के भी हैं और किनारे के भी हैं। इंशाल्लाह जैसे भी होगा हम आपको अपडेट करेंगे।